पता है, लड़के शरारत नहीं कर सकते और अगर कर भी दें तो कम अक्ल के बताए जाते हैं। लड़के कभी जिद भी नहीं कर सकते और अगर कर दे तो पागल बताए जाते हैं। लड़के थप्पड़ खाने पर भी रो नहीं सकते और अगर रो दिया तो मर्द के नाम पर इतनी बातें सुनाई जाती हैं कि वो किसी और से बता भी नहीं सकते। ये होती है लड़कों की लाइफ, ये अपने हिसाब से कुछ कर नहीं सकते।